समंदर हूँ, मुझे मत जगा, ये हिंदुस्तान ने पुकारा है। खामोश हूँ, बस इतना समझ ले, ये तुझे आखिरी इशारा है। Ladies and gentlemen, boys and girls, this is Rachna and today such a proud moment that we are introducing you to one of the most efficient fighter pilot of this country. He is Air Commodore JL Bhargava, who was a prisoner of war for 1 year in Pakistan as he was flying and he got shot in the Pakistan territory. चाहे अंगार बरसे या बिजली गिरे, या तो अब करना है या तो अब मरना है। खतरों से हंसकर खेलना, इतनी तो हम में हिम्मत है। मोड़े कलाई मौत की, इतनी तो हम में ताकत है। हम सरहदों के वास्ते लोहे की एक दीवार हैं। हम दुश्मनों के वास्ते होशियार हैं, तैयार हैं। Greetings everybody. It is such a proud moment for me and an honor to introduce you all and everybody in the nation to Air Commodore JL Bhargava. And he is a fighter pilot and he is a prisoner of 1971 war. There were 617 people who came back on 1st of December 1972, and he was one of them who has done such wonders in life that even if we take 7 lives, it will be difficult for us to achieve such a pleasure and to devote so much for the country. It is not everybody's cup of tea, and I am so happy to meet him today, and let us listen from him and what he has gone through. Sir, okay, ma'am. Can you tell me a little beginning of 1971 war? How it started? As you know, we have had 3 wars with Pakistan. Yes. And this particular 71 war, we were far better prepared than perhaps earlier wars. And so we were actually ready to go into action any time after March 1971. Okay. And it so happened that you know what had happened in the erstwhile East Pakistan, now which is Bangladesh. Right. Mukti Bahini forces and how the refugees came. Whole story, everything is known to all of us. Right. So situation came around November that the war was almost imminent. In November 71 itself, last week of November, any day could have the D-Day. So, well, it started with operation in Bangladesh area, but finally on 3rd December 71, West Pakistan, they attacked our airfields. Okay. That is the beginning of the war, which is, I would say, a declared war. Once you attack the enemy bases, thereafter the war is open. Then it is anyone's game. Right. Then action starts. Absolutely. So we started the action on 3rd itself. Right. And 4th morning, full-fledged operations started. 4th of morning. 4th December. 4th December. 71. Full-fledged operation. I was actually in Jodhpur. Okay. On 3rd night. And when bombing took place, I very much witnessed that. Okay. And my squadron was in a place called Uttarlai near Barmer. Okay. And 4th morning, I was instructed to take one aircraft to Uttarlai and join the operation. Okay. So 4th, I came to Uttarlai and brought one aircraft. But unfortunately, another aircraft which came back from operation area, it was damaged. Okay. So I was told, brother, I'm known as brother. Okay. Okay. Said, brother, you take this aircraft back to Jodhpur and bring another aircraft. So that day, 4th December, I took no
part Okay. in the war. Except that I ferried one aircraft and back to Jodhpur, and then again took another one. And by evening I was back in Uttarlai. Okay. I had a nice sleep. In the morning, first sortie, I was detailed with my flight commander as my leader, and we went to went inside and went to some kind of mission, Okay. and where we are supposed to attack the airfield and also take the targets Right. of opportunity on our way back. So accordingly, briefing took place, and we took off. Right. And when we entered the border, my RT radio, it was not behaving properly. Okay. So my leader was speaking to Army, FAC we call it, Forward Line of Air Controller, and he told him something I was not able to hear. Okay. So I told my leader that I'm not able to hear what he said. He said, don't worry. We carried on. And we reached the target, first target, and we attacked. And in my second attack, Okay. I heard a third kind of thing, Okay. and I was hit by the ground fire. Uh-huh. I presumed at that time. Uh-huh. And my aircraft went out of control. Uh-huh. And there was a fire warning light on. All kind of things were happening. And I turned towards India, and I told my leader that I've been hit. Okay. So he said, okay, turn right, I am seeing you. As I turned right, thereafter, I was heading towards India, and I saw then I couldn't see my leader anywhere. Okay. So I thought I better get down, because if I fly high, I am also vulnerable to the enemy air. Absolutely. They can easily shoot me. Absolutely, Because yes. I was now handicapped. I was yes. not able to take any action. My aircraft was hydraulic had failed. So I was actually a sitting duck. Okay. If somebody had attacked me at that time. So I came down. As I came down, my RT packed up. My airspeed indicator packed up. All kind of things happened. And stage came and my engine also failed. Oh my God. So I had no choice but to eject. But to Get eject. out of the aircraft. Eject का मतलब होता है कि पैराशूट से निकलना. Okay. अब वो है ऑटोमेटिक ऑपरेशन. हाँ. आप एक तो लो लेवल पे जा रहे हैं, मैं तो स्ट्रीट टॉप पे था. Okay. सैंड ड्यून मेरे नीचे आ रहे हैं. हाँ. और देख रहा था मैं. हाँ. ये मैंने एक मस्जिद देखी ऑन द लेफ्ट साइड. हाँ. और मैंने देखा कि मस्जिद तो वहीं की वहीं खड़ी हुई है. तो मुझे पता लगा कि अब मेरा एयरक्राफ्ट कभी भी स्टॉल कर सकता है. Okay. स्पीड थी नहीं मेरे पास. हाँ. तो फाइनली मैंने इजेक्ट किया. Okay. जब इजेक्ट किया तो मैं बताता हूँ ये सब चांस की बात है. बिकॉज पैराशूट एवरीथिंग ओपन ऑटोमेटिकली. Right. I have no role to play at that height. But if you eject at higher height, then you can do all kind of things. All right. Okay. But here, हाँ. either I make it हाँ. or I don't make it. या तो करना है या तो मरना तो है. ऐसे ही था वो. और मुझे पता था हाँ. कि chances are 50-50. ओहो. So I ejected somehow. Okay. And as I came back with the parachute opened automatically, and as it opened, the parachute opened, I touched the ground. I was so low. You were so low. Had I delayed, or parachute had delayed by about a second, I would have hit the ground without the parachute. Oh, okay. So that could have And been a disaster. what was the condition of your airplane? Aeroplane had hit a sand dune. It had gone half inside. Okay. And it was exploding because there was some ammunition. I had rockets inside. Okay, I had okay. bombs also. Oh. But I tried to eject the bombs. I mean, we jettisoned the bombs. Okay. Because at that time, when the engine had failed, I had to get out of my extra things. Okay, right. But I do not know. I did not see whether the bombs had gone or not. But in any case, aircraft had crashed now. And I was very close to the aircraft. And then as I landed, जो पहले तो मैंने सोचा कि ये अब क्या कहूँ, क्योंकि मॉब आ सकता है, Right. कभी भी मुझे पकड़ सकता है, Yes. मार भी सकते हैं. Right.
तो नॉर्मली हुआ है, राइट, कई पायलट्स के साथ हुआ है एब्सोल्युटली, कि एज दे लैंड ना हाँ, तो मौत पकड़ लेती है उनको। हाँ, और फिर कुछ भी हो सकता I है। know. आपने अभिनंदन का देखा है? अभिनंदन जी बहुत लकी रहे, बहुत और lucky रहे। मोदी जी की भी बहुत ज़्यादा उसमें बहुत ज़्यादा, there's no doubt इंटरप्शन था जो जिसके कारण वी आर वेरी हैप्पी टू हैव हिम बैक Yeah, definitely. राइट, बट ही वॉज ऑल्सो वेरी लकी कि जो उनका व्हाट्सएप वायरल हुआ है उससे सबको पता चल गया है Absolutely. कि ही इज अलाइव, हाँ, अदरवाइज एनीथिंग कुड हैव हैपेंड। हाँ, तो दैट वे आई थिंक अभिनंदन हैज बीन लकी राइट, कि उसका वीडियो है हाँ, वायरल हो गया हाँ, और सबने देख लिया। हाँ, हाँ, तो दैट इज व्हाई राइट, थिंग्स वेंट इन हिज फेवर। एब्सोल्युटली, पाकिस्तान वाज अंडर लॉट ऑफ प्रेशर फ्रॉम एवरीवेयर, दैट इज Yes. नॉट फॉर मी टू डिस्कस। ओके, ओके, हाँ, अब क्या हुआ जब मैं लैंड किया हाँ, तो पहले तो मेरा पैराशूट मैंने उसको दबाया, राइट, फिर हेलमेट था मेरा, हाँ, हेलमेट नीचे किया, फिर मैंने अपना सर्वाइवल पैक उठाया, ओके, और क्योंकि एयरक्राफ्ट बिल्कुल नज़दीक था मेरे, तो मैंने कहा यहाँ से निकलो, अच्छा, और मैं सर्वाइवल पैक लेके हाँ, और मैं दूसरी टीले की तरफ सैंड ड्यून जो दूसरा था थोड़ा आगे, हाँ, तो मैं उधर चल पड़ा जी, और नीचे उतर के और फिर ऊपर चढ़ के उस टीले पे बैठ गया। जी, उस टीले पे बैठ तो गया मैं, लेकिन अब मुझे ये नहीं पता था कि मैं हूँ कहाँ, ओके, क्योंकि अब मेरे को मैप तो मेरे पास था नहीं उस वक्त। देन आई फाउंड दैट आई रियलाइज कि मेरा मैप यहाँ रखा हुआ था, अच्छा, जो मेरे ओके, एयरक्राफ्ट में मैप था वो तो निकल गया, एयरक्राफ्ट राइट, के साथ ही राइट, वहीं हाँ, पड़ा हुआ था। हाँ, हाँ, जो यहाँ पड़ा हुआ था वो भी पॉकेट फट गई थी, ओहो, क्योंकि जब इजेक्ट किया ना उस हवा में शायद वो उड़ गया, अच्छा, तो मेरे पास मैप ही नहीं था। हाँ, हाँ, फिर मेरा सर्वाइवल पैक मैंने खोला, वहाँ एक मैप होता है, जी, वहाँ भी मैप नहीं था, ओहो, उसमें भी नहीं था। हाँ, हाँ, तो अब मेरे को प्रॉब्लम ये होगी कि एक तो हवाई जहाज एक्सप्लोड कर रहा है हाँ, और दूसरा मेरे पास मैप नहीं है, हाँ, तो इतने में मेरा वो लीडर ऊपर आ गया, ओहो, ओके, उसने 2 चक्कर किए, अच्छा, मैंने उसको हाय हेलो हेलो किया, हाँ, बट वो मैंने could not समझा see. उन्होंने देख लिया मुझे। अच्छा, उनका भी एयरक्राफ्ट स्मोक कर रहा था पीछे से, धुआं निकल रहा था, ओके, तो मुझे पता था उनका एयरक्राफ्ट भी डैमेज है थोड़ा। तो फिर फाइनली उन्होंने 2 चक्कर किए हाँ, और वो चले गए इंडिया की तरफ, अच्छा, और मैं बैठ गया। ओहो, फिर मैंने कहा शायद अब वो जाके हाँ, हाँ, हेलीकॉप्टर में आएंगे ओके, और मुझे ले चलेंगे, तब तक वहाँ कोई नहीं था, अच्छा, मैं सिर्फ अकेला बैठा और था। आपका ये एरोप्लेन भी होगा, एरोप्लेन बस एक्सप्लोड कर रहा था, वो तो उसके उन्होंने जो- देखा होगा शायद, वो आपके लीडर शायद ने, देखा था उन्होंने, ओके, या नहीं देखा तो पता नहीं मुझे, उस वक्त मुझे नहीं पता, अच्छा, बिकॉज हाँ। आई वाज नॉट इन कांटेक्ट विद देम। राइट, तो उसके बाद फिर मैंने देखा कि मेरे टाइम ना 9 बजे, 9 सवा 9 बजे थे, हाँ, तो मैंने उसको पाकिस्तान टाइम कर लिया। वो आपको पहले आता था, हाँ, ओके, आधा घंटा काम करना है अच्छा, ना, ओके, वो ओके, मैनुअल वॉच है, कर हाँ, लिया। हाँ, उसके बाद अब मेरे पास पाकिस्तान घड़ी थी टाइम, हम्म, फिर मैंने सर्वाइवल पैक खोला, अच्छा, फिर मैंने देखा कोई भी नहीं आ रहा है, हाँ, तो फिर फाइनली हाँ, क्या हुआ हम्म, कि मैंने अपने आराम से हाँ, सर्वाइवल पैक खोल के वहाँ पानी निकाला, अच्छा, पानी पिया, हम्म, थोड़ी चैन में चैन आई, फिर वहाँ चॉकलेट थी, हाँ। वो चॉकलेट खाई, ओके, फिर मैं सामान देखा क्या क्या था अंदर, ओके, तो मैंने कहा अब ऐसा है, फिर मैंने मेंटली कैलकुलेट किया कि कहाँ हो सकता हूँ मैं। ओके, एक रेलवे लाइन जाती है हाँ, हाँ, हमारे इंडिया से पाकिस्तान की तरफ, हाँ, अब मुझे ऐसे यकीन नहीं हुआ कि मैं रेलवे लाइन क्रॉस कर गया था, अच्छा, मैं समझा मैं रेलवे लाइन अभी क्रॉस नहीं की थी, ओके, तो मैं समझा आई एम नॉर्थ ऑफ रेलवे लाइन, ओके, बट आई डिड नॉट नो, आई टुक इट एज दैट कि भाई मैं नॉर्थ रेलवे लाइन के नॉर्थ पे हूँ। तो मैंने कहा अभी कोई आ गया तो मैं भागूंगा, मेरे पास कंपास थी सर्वाइवल पैक में, अपने ईस्ट हेडिंग में भागूंगा और रेलवे लाइन के साथ साथ चलता जाऊंगा, लेकिन वहाँ कोई आया ही नहीं। हाँ, मैं बैठा रहा, एक पानी की बोतल और पी ली, छोटी छोटी थी 100 ml की, अच्छा, तो उसके बाद तैयार था मैं कि कोई भी आ जाए मैंने भाग लेना है। अच्छा, अब 12 बजे के करीब पाकिस्तान टाइम मैंने कुछ आवाज़ सुनी, अच्छा, 3 घंटे मैं बैठा रहा हाँ, और कोई नहीं आया था, हाँ, तब मैंने आवाज़ सुनी कोई, ओहो, मैंने कहा भाई अब चलो, अच्छा, अब भागो, और मैं भाग लिया अच्छा, ईस्ट की तरफ, हाँ, और 2-3 किलोमीटर भागते ही गया मैं,
हाँ फिर उसके बाद मेरे को पानी की जरूरत पड़ी, एब्सोल्युटली। तो मेरे पास 4 बॉटल थी। हाँ 2 तो मैंने ऑलरेडी ख़त्म कर चुका था, हाँ तो 1 बॉटल मैंने और ले ली। अच्छा। अब मेरे पास रह गई 1 बॉटल। तब मैंने अपना जी सूट है ना, हाँ। जो फ्लाइंग सूट होता है, जी जी। वो उतार के, जी। अब मैं सिविल ड्रेस पहनी हुई थी अंदर, अच्छा ओके। तो मैंने सिविल ड्रेस में और चल पड़ा। सर मौसम कैसा था उस टाइम? 5 दिसंबर की सर्दी होगी काफी? सर्दी थी, लेकिन इतनी ठंड नहीं थी क्योंकि वो रेगिस्तान आई वॉज हैविंग दैट फर का जैकेट था हाँ, मेरा, okay, वो fine. नीचे पहना हुआ था हाँ, मैंने। हाँ। तो ठीक था। तो फाइनली क्या हुआ कि मैं चलता गया और मैं नहीं चाहता था कि जो पीछे आवाज़ आ रही थी हाँ। वो मुझे पकड़े आके। हाँ हाँ। तो मैं चलता गया, मैं थक गया। ओह हाँ और 2-2:30 बजे थे हाँ जब मैं टीले के ऊपर चढ़ा ना, एक हाँ, हाँ। टीले के ऊपर टीले आ रहे थे, अच्छा। सैंड ड्यून आ रहे थे। हाँ। तो मैं थक भी जा रहा था और स्नेक बहुत थे वहाँ, ओहो। बहुत अच्छा? डेडली स्नेक जा रहे थे, सामने से निकल जाते थे। हाँ तो मैं वो भी डर रहा था हाँ। कि कहीं कोई वो हादसा ना हो जाए। तो जब मैं सैंड ड्यून के ऊपर चढ़ा तो मैंने एक गांव देखा। फिर मैंने अपने मेंटल कैलकुलेट किया हाँ कि शायद ये बिटाला है। ओके। बिटाला है तो पाकिस्तान का था, हाँ हाँ। लेकिन वो हमने इंडियन फोर्सेस ने ले लिया था अच्छा ओके। जिस दिन हम फ्लाइंग कर रहे थे हाँ, सवेरे। तो हमें पता था कि बिटाला तक हमारी फोर्सेस पहुंच गई हैं। तो मैं समझा बिटाला है तो हमारी फोर्सेस वहाँ होंगी, हाँ तो मैं उस तरफ चल पड़ा। अच्छा। लेकिन मेरे में हिम्मत नहीं थी, मेरे में हिम्मत बिल्कुल नहीं थी। पानी खत्म हो चुका था, ओहो। होठ सूख गए, राइट। गला सूख गया और मैं लेट गया, ऊपर सूरज, और मैं लेट गया और थका हुआ, समझ लो विल पावर ही नहीं थी कि मैं उठूं। फाइनली 3-4 मिनट के बाद मैंने कहा नहीं उठो, हाँ विल पावर आती है जी। तो उठ के मैं फिर खड़ा हुआ। तो मैंने कहा वो तो गांव बहुत दूर है, मैं कैसे चलूंगा वहां तक। तो मैंने इधर देखा एक छोटी सी हट थी। ओके। मैं कहा चलो यहाँ पानी लेते हैं। तो मैं ऊपर, वो भी सैंड ड्यून के ऊपर थी थोड़ी, तो मैं ऊपर चढ़ा, सैंड ड्यून के ऊपर, बड़ी सैंड थी ना, बड़ी मुश्किल से चढ़ रहा था। राइट। फाइनली वहाँ पहुँचा तो वहाँ एक खड़े थे अपने दाढ़ी वाले। हाँ तो मेरे को पता था कि वो हैं तो पाकिस्तानी होंगे। तो मैंने उनको अदाबर्ज बोल दिया, उसने मेरे को वालेकम बोल दिया। अच्छा अब मैं वालेकम नहीं समझा, जी। मैंने कहा पानी चाहिए। तो बोले पानी तो यहाँ नहीं है। मैं कहा मुझे पानी चाहिए। तो मैंने देखा कि जो बाहर होते हैं ना, वो हट के बाहर एक पानी का हौद सा बना हुआ था जी। कैटल के लिए जी। वो बोला ये ऊँट का पानी है। ऊँट का पानी? ऊँट का है, ऊँट पीते हैं। हाँ। तो मैं कहा ये मैं ले लूँ। फिर मैंने अपने पर्स निकाला, हाँ। वॉलेट, उसमें मैंने पाकिस्तानी करेंसी थी मेरे पास। ओके। मैंने उसको कहा मैं फ्लाइट लेफ्टिनेंट मंसूर अली खान हूँ, पाकिस्तान एयरफोर्स का पायलट। ओके। और ये रहे आपके 20 रुपए पकड़ो। फ्लाइट लेफ्टिनेंट मंसूर अली खान। हाँ, मंसूर अली बन गया था मैं। तो उन्होंने कहा ठीक है आप ये ले लीजिए। हाँ। तो मैं क्या पानी भर ली मैंने 4 बॉटल। हाँ। काला पानी था वो। ओहो। आज तो हम आरओ की बात करते हैं ना। हाँ। वो काला पानी था, काला रंग था उसका। ओहो। लेकिन वो पानी पिया मैंने, ओहो। और उसके बाद मैंने बॉटल भरी। अच्छा। फिर जान में जान आई तो मैंने उससे पूछा ये गांव कौन सा है सामने। हाँ। तो उसने कहा ये गांव पिरानी की पार है। पिरानी की पार। ओके। फिर मैंने रियलाइज किया तो मैं तो रेलवे लाइन के बहुत इधर हूँ। अच्छा। क्योंकि मुझे कुछ तो आपको आइडिया था ना। हाँ। एरिया फ्लाई राइट। करते रहते थे। राइट। तो फिर फाइनली मैंने उनको कहा अच्छा ठीक है, लेकिन किसी को बताना मत ओहो। कि मंसूर अली खान यहाँ आए थे। फिर शक हो जाएगा। और मैं चल पड़ा अलग डायरेक्शन में। अच्छा, ओके। 060 में। जी। तो मैं क्या बॉर्डर अभी इधर से आएगा नदी जी। और मैं चलाऊंगा अबाउट 1 more hour, 1 घंटा 1.5 घंटा और चलाऊंगा। हाँ। फिर मैं पानी भी आहिस्ता आहिस्ता पी रहा था। ओके। और देयर वाज नो प्रॉब्लम, सिविल ड्रेस में था। कुछ लोग खेती बाड़ी कर रहे थे। हाँ। और मैं उनके बीच में से जा रहा था, कोई किसी ने कोई बॉदर नहीं किया मुझे। जी। फाइनली सनसेट होने वाला था और मैंने कहा इसको रेस्ट करते हैं यहाँ। अच्छा। जैसे रेस्ट किया ना, हाँ। वहाँ 2-3 आदमी आ गए और उन्होंने कहा कौन हो तुम? जी। तो मैं क्या मैं फ्लाइट मंसूर अली, हाँ। पाकिस्तान एयरफोर्स का पायलट हूँ। किसे आप तो हिंदुस्तान की तरफ जा रहे थे। ओहो। मैं क्या नहीं हिंदुस्तान की तरफ नहीं जा रहे, मेरा हेलीकॉप्टर आ रहा है उधर, आप जाइए। हाँ।
मैं कराची जा रहा है मैंने। अच्छा। कहते हैं नहीं आप इधर आइए हमारे साथ। हाँ। अब मेरे पास 3 थे वो, तो मैंने कहा चलो चलते हैं। तो मैं क्या कहाँ चलना है कि गांव चलते हैं। अच्छा, गोट गांव बोलते चलते हैं वो, गोट बोलते हैं। हाँ। तो मैं क्या ठीक है, मैं गांव में कोई पुलिस स्टेशन है? कहते नहीं है। हाँ। तो मैं कहा फिर तो ठीक है। मैं सोचा कि पुलिस स्टेशन नहीं है तो चलो। अच्छा। तो मैंने फिर उनसे पूछा रेंजर्स हाँ। कितनी दूर है यहाँ से? कहते हैं काफ़ी दूर है। मैं कहा उनको बुलाना है। अच्छा। तो बोले उनको तो 2-3 घंटे लगेंगे। ओके। फिर मैं बहुत खुश हो गया कि 2-3 घंटे यहाँ कौन रहेगा। हाँ। तो गांव पहुँचते ही मैं निकल जाना है, अंधेरा होते ही। तो तैयारी कर ली थी मैंने। तो इन्होंने फाइनली क्या हुआ, जो है ना वो हेडमास्टर आया। कौन? मैं मंसूर अली खान। हाँ। तो अब आपकी तलाशी लूँगा मैं। और फिर नेक्स्ट डे जाके फिर फाइनली मुझे हैंड ओवर कर दिया आर्मी को।